एंटीना का वायर रिमूव कर लीजिए देखो इसके नीचे एक रबड़ लगी हुई है सीखो ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट टू सर से हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज हम सीखते हैं वीवो एफ उन्नीस प्रो में फोल्डर डालना फोल्डर डिस्प्ले या कोम्बो कुछ भी आप उसे कहते हो एफ उन्नीस प्रो है तो इसको हम इसी तरीके से आज इसमें फोल्डर डालना सीखेंगे कैसे आप ईजीली घर पे घर पर हो तो घर पे भी डाल सकते हैं इसको कोई म... देखो एक तो हमारे दिमाग में एक मिथ होता है एक वहम हमारे दिमाग में होता है कि हम किसी शॉप पर लेके जाएंगे और वो मशीन के द्वारा इसको ठीक करेगा ऐसा कुछ नहीं होता भाई हाथ से ही करते हैं आप खुद से कर सकते हो उसको ठीक इसी तरीके से डिस्प्ले आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं या किसी भी शॉप पर जाकर होल के पास से आप डिस्प्ले ले सकते हैं अगर आप किसी शॉप पर कराने जाते हैं तो वो आपसे ढाई तीन हज़ार रुपये चार्ज करेगा इसका जो है इजी तरीके से निकल चुका है दोस्तों अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को लाइक भी कर सकते हैं आप अगर मेरा काम आपको पसंद आता है तो और दोस्तों ये देखो ये तो खुल गया अब सबसे पहला काम आपका क्या होता है सबसे पहला काम होता है बैटरी का पत्ता आपको रिमूव करना है ये बैटरी का पत्ता है ब्लैक वाला किसी भी मोबाइल में ना ब्लैक कलर का जो पत्ता होगा वो बैटरी का ही होगा है ना इसको आप नाखून की मदद से निकाल लीजिए किसी भी चीज़ से आप इसको बस इतना उठाना है थोड़ा सा बस डिस्कनेक्ट करना है बोर्ड से बोर्ड से हट जाएगी और बीच वाला जो स्टिकर है ग्रीन कलर का इसको पकड़ना है आपको इसको नहीं पकड़ना इसको नीचे दबा लेना इस पन्नी को इस पन्नी को नीचे दबा लो और एक ग्रीन वाला जो है इसको आप पकड़ के खींचोगे तो बैटरी निकल आएगी आपकी है ना आराम से निकल आएगी इसका डिस्प्ले का पत्ता ठीक है डिस्प्ले इसकी ऐसी आएगी ये निकलेगी और ये बोर्ड भी आपको निकालना है ठीक है तो क्योंकि नीचे जाएगा तो ये बोर्ड आपको ऊपर उठाना पड़ेगा और इसमें हम जो चेंज करेंगे ना दोस्तों तो उसका सेंसर जो होता है ना वो नहीं चलता जो कॉपी फोल्डर होता है ना उसमें जो डिस्प्ले पे सेंसर है इसमें डिस्प्ले पे सेंसर होता है ना वो डिस्प्ले पे सेंसर काम नहीं करता तो वो कस्टमर को आप पहले बता दीजिए ज़्यादा अच्छा है वरना बाद में झगड़ा होता है कस्टमर बोलता कि है कि भैया मेरे को पहले बता देता है अगर ऐसी बात थी तो कॉपी फोल्डर में कभी भी आपका वो नहीं चलेगा बिज का सेंसर जो डिस्प्ले पर होता है ना वो काम वो वर्क नहीं करता ये एंटीना का वायर रिमूव कर लीजिए देखो इसके नीचे एक रबड़ लगी हुई है है ना रबड़ ध्यान करके निकाल लीजिए और इस रबड़ को है ना निकाल के आगा आगा आप रख लीजिए फोल्डर कितने का पड़ेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों फोल्डर कितने का मेरे को पड़ा है इसी तरीके से लगाना भी आप सीख जाएंगे आपके हज़ार पाँच सौ रुपये दोस्तों बचने वाले हैं अब देखो दोस्तों इसकी किनारियों पे जो भी कुछ लगा हो ना वो आप साफ़ कर लीजिए अच्छी तरीके से गम नहीं होना चाहिए इसके किनारियों पर पहले वाला जो पुराना गम लगा होगा ना जिससे इस डिस्प्ले को चिपकाया हुआ था तो वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए इसके ऊपर सारा आप साफ कर लीजिए सूती कपड़े से कर लीजिए दिक्कत नहीं है फोल्डर मैंने लगा लिया है पेस्ट नहीं किया है अभी मैंने अभी खाली मैंने टेस्टिंग के लिए इसको लगाया खाली आप एक कनेक्टर लगा के और इसको चेक कर लीजिए पहले आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैंने ये करके देखा है डिस्प्ले को है ना पहले लगाने से पहले पेस्ट करने से पहले हमें चेक करना ज़रूरी होता है दोस्तों है ना अच्छी तरीके से हम चेक कर लेते हैं पहले डिस्प्ले हमारी ओके दोस्तों ये हमें स्टिकर इस, इस एक पन्नी चिपकी हुई है इसको आप हटा लीजिए कोई दिक्कत नहीं दोस्तों आराम से हो जाएगा सारा काम आपका ये निकाल लेते हैं प्यार से निकाल लीजिए आराम से निकल जाएगी कोई दिक्कत नहीं दोस्तों ये स्पीकर की जाली होती है ये लगानी बहुत ज़रूरी है नहीं लगाएंगे तो फिर हमें वो मट्टी आपकी उसके अंदर चली जाएगी दो चार दिन में मिट्टी इतनी ज़्यादा घुस जाएगी उसके अंदर कि फिर भद्दा दिखाई देगा आप दोस्तों इसमें पेस्ट हमने लगा लिया है और ये जाली भी हमने लगा दिया अब इसका फोल्डर हम इसमें लगा देंगे कोशिश करना दोस्तों काम करने की पेस्ट आपका सूखना नहीं चाहिए रखे रखे है ना अगर हम कस्टमर का काम करके दे रहे हैं ना दोस्तों तो पूरा ईमानदारी के साथ हमें काम करना चाहिए जो है एंटीना का वायर जो है इसके नीचे से आएगा इस पत्ते के एंटीना का वायर दोस्तों याद करके लगा दिया करो ये रिंगर डब्बी ये भी लगा देंगे कोई भी चीज़ दोस्तों हमसे छूटनी नहीं चाहिए चीज़ हमारा रहना चाहिए हमारी कोई भी चीज़ देख लेंगे कोई स्क्रू तो नहीं है कभी कभी ना नट यहाँ पे लग चिपका रह जाता है और फिर हम दबाते हैं तो उससे डिस्प्ले टूट जाती है हल्का हल्का दबाते रहें आप बस वो जल्दी से मैं कस लेता हूँ आपके लिए हल्का हल्का ताकि बैक कवर भी आपका एकदम सेट बैठ देखेंगे ना तो कहीं से भी आपको लाइट नजर नहीं आएगी कहीं से भी नहीं आएगी क्योंकि जो फोल्डर लगाया है ना वो दोस्तों मैंने आपको दिखाया था किनारी वाला फ़ोल्डर कभी भी लोगे ना तो उसमें आपको बिल्कुल भी लाइट नज़र नहीं आएगी साइड से ये दोस्तों फोल्डर हमारा लग चुका है अब दोस्तों इसको हम 15 मिनट रखेंगे बस 15 से 20 मिनट बाद इसको निकाल देंगे उसके बाद हमारा हम बिंदास अपना काम कर सकते हैं ये ऊपर की पन्नी आप हटा देना उसके बाद इस पर टेम्पर्ड ग्लास लगा के इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों यही काम अगर दुकान पर आप कराने जाते हो तो आपसे दो से ढाई हज़ार रुपये ले ली जाएंगे ये डिस्प्ले में बता देता हूँ आपको कितने के है ये जो फ़ोल्डर है ये हमें पड़ा है हज़ार पचास का एक हज़ार पचास का ठीक है दोस्तों तो ये अभी फ़िलहाल एक हज़ार पचास का है अगस्त आ, सितंबर चल रहा है सितंबर दो हज़ार बाईस अभी इसका प्राइस ये चल रहा है बाकी आप कमेंट करके बताना आपने कितने में ख़रीदा तो दोस्तों वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए दोस्तों देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत ठीक है दोस्तों